नमस्कार दोस्तों, मैं सुंदर नैन आज आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल जिसका नाम सुंदर नैन है। दोस्तों अभी वायरल सीजन चल रहा है। जैसे इस वायरल सीजन में क्या होता है कि सबसे पहले खांसी जुकाम हो रहा है, खांसी जुकाम के बाद बुखार होता है और वो फिर लंबा 5-7-8 दिन में खींचता है। किसी किसी को हैवी हैवी एंटीबायोटिक्स लेनी पड़ती हैं। दोस्तों खांसी जुकाम होता है तो उस केस में आपको क्या करना है, खांसी जुकाम होता है तो उसमें आपको क्या पॉइंट्स दबाने हैं, क्या इलाज करना है, वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। और दोस्तों वीडियो में जाने से पहले एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, इससे मेरी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और दोस्तों हाँ, अगर आपको किसी भी बीमारी के रिगार्डिंग मुझसे बात करनी है या मुझसे पूछना है तो आप कॉल मी फॉर ऐप है जो कि आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। उसमें मेरी आईडी है sundarnain@cm4। वहाँ पे आप जाके मुझसे बात कर सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली हेल्प करूँगा। क्योंकि इससे पहले काफ़ी लोग हाइट वाली वीडियो के रिगार्डिंग मुझसे काफ़ी बात करना चाह रहे हैं, तो वो मुझसे काफ़ी, क्योंकि हर 5-7 मिनट में 10 मिनट में मेरे पास कमेंट्स आ रही हैं तो मैं सबका रिप्लाई नहीं भी कर पाता। अगर इसको मुझसे बात करनी तो आप मुझसे वहाँ पे जाके बात कर सकते हैं। दोस्तों खांसी दो प्रकार की होती है, एक सूखी खांसी, एक गीली खांसी। दोस्तों सूखी खांसी जो होता है उसके लिए मार्केट में काफ़ी सिरप आते हैं और गीली खांसी के लिए भी काफ़ी सिरप आते हैं। जैसे टस्क्यू DX आता है, बेनाडिल आता है, बेनाडिल DR आता है, एक CR आता है। DR का मतलब होता है ड्राई कफ, CR का मतलब होता है कंजेस्टिव रिलीफ के लिए। दोस्तों क्या होता है कि सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो, ये होती है गले से स्टार्ट। दोस्तों गले में अगर आपको मैं वो पॉइंट बताऊंगा, अगर आप वहाँ पे वो दाने अप्लाई करेंगे, स्पेशली मेथी के दाने ही मैं बताता हूँ। दोस्तों फंडा क्या होता है कि कोई भी है, आपको बस एरिया है वो सप्रेस करना है। तो मेथी दाने जो होते हैं उष्ण प्रकृति के होते हैं वैसे भी, तो आपको उस एरिया पे अगर आप वो बांधते हैं मेथी दाने, मैं बताता हूँ एरिया क्या है। दोस्तों ये देखिए, ये एरिया है, ये गले का एरिया है, ठीक है। ये एरिया आप देख रहे हैं, इस एरिया पे क्या करना है, ये पेपर टेप ली, ये मैंने मेथी के दाने लगा रखे हैं पहले से ही, ठीक है। ये इस प्रकार से आपको क्या करना है कि इस प्रकार से आपको ये अप्लाई कर देना है मेथी के दाने, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या करना है कि मेथी के दाने जैसे आप अप्लाई करेंगे तो इसे, क्योंकि ये एक बार में रुकेगी नहीं, तो इसको आप इस प्रकार से टाइट से बांध देंगे, ठीक है। इस प्रकार से टाइट से बांध देंगे। दोस्तों ड्राई कफ है तो आपको सिर्फ यहीं बांधना है। अगर आपके ड्राई कफ के अलावा अगर बलगम भी आता है तो उसमें आपको क्या करना है, ये पहली उंगली देख रहे हैं आप, पहली उंगली में आपको ये यहाँ पे बांधना है, इस एरिया से लेकर इस एरिया तक, ये इस एरिया से इस एरिया में बांधना है। दोस्तों ये जो एरिया है ये हमारे लंग्स का एरिया है। मैंने जैसे बताया था, पृथ्वी जल तेज वायु आकाश 5 तत्व से हमारा शरीर बना है, उसी प्रकार 5 तत्व में हमारा शरीर डिवाइड है। तो वो डिवाइड के बारे में भी मैंने आपको बता रखा है। इसी प्रकार शरीर भी हमने 5 भाग में डिवाइड कर रखा है। घुटने तक वो पृथ्वी तत्व है क्योंकि वो डायरेक्ट पृथ्वी से कनेक्ट है। फिर घुटने से लेकर जंघा तक वो जल तत्व है जहाँ से हम सिंगल डबल करते हैं। फिर पेट का हिस्सा आता है, वो आता है आपका, वो जठराग्नि का आता है, यानी अग्नि तत्व होता है। फिर जो फेफड़ों का हिस्सा होता है वो वायु तत्व होता है, और जो गर्दन का हिस्सा होता है वो आकाश तत्व होता है। तो दोस्तों उसी प्रकार ये जो शरीर के 5 भाग मैंने डिवाइड कर रखे हैं, ये पृथ्वी है, ये जल है, ये तेज है, ये वायु है, ये आकाश है। तो ये जो हिस्सा आता है गर्दन के से ऊपर वाला हिस्सा आता है तो हमने यहाँ लगा दिए। इसी प्रकार जो इससे पीछे जो फेफड़ों का हिस्सा आता है जहाँ की बलगम जमा होता है, तो जो बलगम जमा होता है तो इस हिस्से में आपको, अगर किसी को गीली खांसी तो आपको इस हिस्से पे आपको क्या करना है कि पेपर टेप, सेम इसी प्रकार आपको पेपर टेप बांध देनी है। ये देखिए ये है, इस प्रकार मैंने इसको यहाँ पे पेपर टेप मेथी के दाने से वो बांध दी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ बांधने के बाद आपको फिर इसको फिर दोबारा से इसको कसकर इस प्रकार से कर देंगे। दोस्तों कोशिश करना, अगर ये आप फार्मूला रात को करते हैं तो ज़्यादा कारगर होगा, क्योंकि रात को क्या है हम सो जाते हैं तो ये गीला होने का भी डर नहीं रहता और रात को ये भीगने का भी डर नहीं रहता और कोई डिस्टर्बेंस की भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि रात को हम चुपचाप सो जाते हैं। दिन में क्या होता है कि हम काम पे भी होते हैं, दाएं बाएं होते हैं, तो उसमें वो गीला होने का डर रहता है या निकलने का डर रहता है। तो दोस्तों ये सूखी खांसी हो या गले में कोई इन्फेक्शन हो या आपको ड्राई कफ हो, तो दोस्तों उस फार्मूले में आप अगर इसको आप यूज़ करते हैं तो आपको 101% नहीं, 200 नहीं, मैं 1000% कह सकता हूँ, आपको ज़रूर रिलीफ मिलेगा।
और दोस्तों अगर एक फार्मूला और बताता हूँ साथ में, अगर आपको बलगम आता है यानी गीली खांसी होती है तो उस केस में अजवाइन का आप हलवा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो अजवाइन जो होता है, नॉर्मली हलवा बनाते हैं तो उसमें अजवाइन डालनी होती है। अजवाइन क्या है, उसमें प्रकृति की होती है, रात को लोगे सुबह ही आपका गला साफ मिलेगा। ये मेरा आजमाया फार्मूला है, दैट्स वाई मैं आपको बता रहा हूँ। और दोस्तों ये जो खांसी का जो मैंने आपको बताया, मेरे पास ऐसे लोग आए हैं जो डॉक्टर को दिखा दिखा के थक चुके थे और उसके बाद उनको आराम नहीं मिल रहा था। तो मैंने कहा आप दवाई आप कंटिन्यू कीजिए, क्योंकि ड्राई कफ जो भी अंदर इन्फेक्शन है, कीटाणु है, वो दवाई से मर जाते हैं। तो दोस्तों एक्यूप्रेशर क्या करता है, उस एरिया को सप्रेस करता है, हील करता है, जिससे आपको जल्दी आराम मिलता है। लेकिन दोस्तों मैं कभी किसी भी एलोपैथी को, आयुर्वेदिक किसी का खंडन नहीं करना चाहता, क्योंकि सबकी अपनी अपनी जगह महत्ता है। मैं खुद एलोपैथिक स्टोर रन करता हूँ। तो दोस्तों एलोपैथिक दवाई के साथ अगर आप ये करेंगे तो सोने पे सुहागा आपको रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि जहां आपको 2-4 दिन में, 6 दिन में, 8 दिन में जो रिजल्ट मिलेगा तो वो आपको 2 दिन में मिल जाएगा। और ज़्यादा हैवी एंटीबायोटिक भी आपको लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ज़्यादा एंटीबायोटिक भी आपको साइड इफेक्ट पहुँचाती है। तो दोस्तों ये आपको मैंने कंप्लीट बताया है, सूखी खांसी और गीली खांसी या गले में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो, आप इस एरिया पे दबाइए। दोस्तों ये एक नेचुरल पद्धति है। देखो शरीर जो है वो प्रकृति का अंश है, अगर आप प्राकृतिक तरीके से इसका उपचार करेंगे तो आपको लाभ जल्दी मिलेगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कीजिएगा, और वीडियो में अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट्स कीजिएगा, और अगर आपको मुझसे बात करनी है तो आप मुझसे बात भी कर सकते हैं। उसमें आपको क्या करना होगा, कॉल मी फॉर ऐप है जो कि प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड करना होगा, और उसमें मेरी आईडी है sundarnain@CM4, और वहाँ आप जाके मुझसे बात कर सकते हैं, कुछ भी आपको पूछना है। तो दोस्तों एक बार आपसे फिर रिक्वेस्ट करूँगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे मेरे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। थैंक यू।